अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू अनदर वीडियो। गाइस ये बारबेक्यू का एक व्लॉग है। गाइस ये थोड़ा सा वॉइस ओवर है, चलें आप लोग एंजॉय करें। और गाइस मेरी वीडियो भी बहुत देर से आ रही है, इसके लिए सॉरी। अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू अनदर वीडियो। गाइस ये मैं बारबेक्यू का व्लॉग बना रहा हूँ। गाइस अभी मैं इधर लॉन में हूँ और अब मैं बारबेक्यू का व्लॉग बना रहा था, तो आज बारबेक्यू कर रहे हैं। चले आए देखते हैं। आज हम करने लगे हैं बारबेक्यू, तो चलें चलते हैं। कोले चलाने की कोशिश कर रहे हैं, कोले भी जले नहीं हैं सही तरीके से। देखिए ये है मेरा छोटा भाई। आज खुश हो? क्या कह रहे हो? के साथ मुझे खेलनी है, मेरे पकड़नी है। देखें ये वो है जिसका मैंने व्लॉग बनाया था, जी वो गार्डन का। उसके मैं लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप सारा देख लेना उधर से। इसमें काफ़ी चेंजेस आ चुके हैं, तो मैं फिर से व्लॉग बनाऊँगा इसके ऊपर एक और। चलें गाइस, आप देख रहे हैं अभी कबाब बना रहे हैं, तो अभी टिक्के भी बनाएंगे, तो उसकी वीडियो बनाऊंगा। आप लोग लाइक नहीं करते वीडियो को, लाइक ज़रूर करना वीडियो को। लाइक नहीं किया तो मज़ा ही नहीं आता ना। इतनी बार उसको दबाना जब तक वो ब्लू ना हो जाए, ठीक है। और सब्सक्राइब भी कर देना, और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन साइड पे बनाएगा, उसको क्लिक कर देना और ऑल पे कर देना, ताकि आपको जब भी मेरी कोई वीडियो है तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। गाइस ये देखें, ये अब टिक्के भी रखती हैं, और ये कबाब। धुआं बहुत ज़्यादा इसलिए से दिख रहा है। तो गाइस आज 14 अगस्त भी थी, 14 अगस्त। तो मैं यहाँ केक लेके आए, तो वो भी दिखाता हूँ आपको। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। गाइस लाइक कर देना, लाइक ना किया तो फिर मैंने अगली वीडियो नहीं बनानी। ओके गाइस, अल्लाह हाफ़िज़। सानू तानू दसण दी ना लोड़, अस्सी की शै दुनिया नू पता। पिंडी जो शहर रमंदे ओ किन्ना पर मिलदी कोई खैर ना, तो छोटे वैर ना पावी। एक तो एक बन के हरामी रहंदे, बस हाल च भुल जांदे माजी। सौंदे सवेरे ते घड़ियां ते